श्रीमद होम रेमेडीज में आपका स्वागत है। और हम आपको बताएंगे खर्राटों के बारे में कि खर्राटे किस तरह से हमारे लिए खतरनाक है। इसका इलाज कराना बहुत जरूरी है। खर्राटे की वजह से नींद में लगातार अनियमितता बनी रहने से पीड़ित व्यक्ति अगले दिन तनावग्रस्त महसूस करता है और लगातार सिर दर्द की भी शिकायत रहती है। वहीं इससे स्मरण शक्ति कमजोर होने की आशंका भी बढ़ जाती है। विशेषज्ञ कहते हैं कि खर्राटों की वजह से नींद पूरी न होने पाने से कई स्वास्थ्य समस्याओं को न्योता मिलता है। तो आइए हम आपको बताते हैं कि कुछ ऐसी बीमारियों के बारे में, जैसे हाई ब्लड प्रेशर। स्लीप एप्निया से पीड़ित व्यक्ति को नींद में सांस लेने में होने वाली परेशानियों के चलते शरीर को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। इससे अनावश्यक तनाव की स्थिति बनती है और पीड़ित हाइपरटेंशन यानी हाई बीपी का शिकार हो जाता है। ऐसे में शरीर की सिंपैथेटिक नर्व सिस्टम जो है वो कमजोर पड़ने लगते हैं। इसकी मुख्य भूमिका जो है तनाव को नियंत्रित करने में सहायक नोराड्रेनलिन हार्मोन को सक्रिय करने की होती है। ऐसा नहीं हो पाने से व्यक्ति के तनावग्रस्त होने की आशंका बढ़ जाती है। फिर हृदय रोग। एक शोध में पाया गया है कि स्लीप एप्निया से पीड़ित 50% मरीजों को हार्ट अटैक रात के समय या सुबह के समय आता है, क्योंकि वे नींद में ठीक प्रकार से सांस नहीं ले पाते हैं। इससे ऑक्सीजन की पूर्ति ठीक ढंग से नहीं हो पाती है और शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने लगती है। ऐसे में रक्त वाहिकाओं पर अनावश्यक दबाव पड़ता है, जिससे हृदय रोग या स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। टाइप 2 डायबिटीज हो सकती है। स्लीप एप्निया और टाइप 2 डायबिटीज के बीच गहरा संबंध है। टाइप 2 डायबिटीज से पीड़ित 80% लोगों को स्लीप एप्निया की समस्या होती ही है। विशेषज्ञ कहते हैं कि जब व्यक्ति चैन की नींद सोता है तभी उसका शरीर इंसुलिन का अवशोषण ठीक प्रकार से कर पाता है। नींद की कमी वास्तव में इंसुलिन प्रतिरोधक का काम करती है, जिससे डायबिटीज का खतरा बढ़ जाता है। फिर अस्थमा। जिन लोगों को अस्थमा की समस्या होती है उनके नींद संबंधित गड़बड़ियों या स्लीप एप्निया से पीड़ित होने की आशंका भी अधिक होती है। यूनिवर्सिटी ऑफ सिनसिनाटी के चिल्ड्रंस मेडिकल सेंटर में अस्थमा से पीड़ित महिलाओं पर किए गए शोध में सामने आया है कि अस्थमा होने पर स्लीप एप्निया का खतरा 2 गुना तक बढ़ जाता है। वहीं अस्थमा के जो मरीज दिन के समय नींद लेते हैं उनकी रात की नींद अक्सर खराब होती है। फिर आपका वजन बढ़ेगा। स्लीप एप्निया से पीड़ित लोगों के एंडोक्राइन सिस्टम पर नकारात्मक असर पड़ता है। साथ ही ग्रेलिन नामक हार्मोन की सक्रियता बढ़ने से पीड़ित का मन कार्बोहाइड्रेट युक्त और मीठे खाद्य पदार्थों को खाने का अधिक करता है। भोजन की इन गड़बड़ियों के चलते नींद का पैटर्न भी गड़बड़ होने लगता है। ऐसे में पीड़ित के शरीर में एक्सरसाइज के लिए जरूरी एनर्जी नहीं बचती है और अतिरिक्त कैलोरी फैट में तब्दील हो जाती है, जिससे वजन बढ़ने की समस्या होने लगती है। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और कमेंट दीजिए।